बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अहमद इजाज़ समील योमी क्लिनिक्स एबटाबाद से। आज हम बात करेंगे कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अगर कफ़ है, ड्राई कफ़, तो उसके लिए जो होम्योपैथी की कौन सी अद्वियात जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। चूँकि होम्योपैथी सेव मेडिसिन है, तो दैट्स वाई जो फीटस है उस पर कोई उसके या उसके ब्रेन पे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होते, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। द फर्स्ट मेडिसिन इज़ कोनियम एंड सेकेंडली हायोसाइमस। तो ये दोनों अद्वियात जो हैं वो 30 पोटेंसी में लेके आप दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करें, 2 घूंट पानी में मिलाकर, और प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली जो खुश्क खांसी है उससे अपने मरीज़ों की जान छुड़ाएं। थैंक यू।